देखिए श्रोताओं एंड बंधु, ये पेड़ कितना खूबसूरत लग रहा है ना। इस पेड़ की खूबी क्या है मालूम है? जो भी पत्ते हरे हैं ना वो पेड़ में लगे हुए हैं, और ये जो रंग बदल रहा है देख रहे हैं ना, ये जो पत्ते जिसने रंग बदल दिया इसको पेड़ भी अपने साथ नहीं रखता, नीचे गिर जाता है। इसीलिए जीवन में कभी भी इंसान का रंग नहीं बदलना चाहिए, नहीं तो आपके अपने साथ छूट जाएगा।